हेलो चंद्रपुर, क्या आपके भी पास ख़राब एयरफोन है जो कि बंद पड़ा है, जिसका एक साइड से आवाज़ नहीं आ रहा है? अगर ये वन प्लस का एयरफोन आपके पास ऐसा ख़राब हुआ है तो ये भी हमारे पास रिपेयर करके मिलता है। जैसे इसका मैग्नेट ऑन ऑफ होना बंद हो जाता है, मैग्नेटिक सेंसर वाला एयरफोन रहता है और चार्जिंग पे लगाने के बाद सिर्फ ऐसा लाइट ब्लिंक होता है और चालू नहीं होता है। जैसा मैग्नेटिक जैसा इसको ऑन ऑफ करते हैं अपन। और होता ये है कि इसके साइड से जो वायर्स रहते हैं वो डैमेज हो जाते हैं, कभी ऊपर साइड से होते हैं डैमेज, कभी नीचे से हो जाते हैं। तो इसको भी अपन रिपेयर करके देते हैं, जैसा कि देख सकते हैं। अब इसको खोल के अपन अच्छे से बढ़िया से इसको रिपेयर करेंगे और इसकी फिटिंग करेंगे। इसमें प्रॉब्लम ये आता है कि इसके सेंसर के वायरिंग कट जाते हैं, उसके बाद से ये आवाज़ आना बंद हो जाता है एक साइड में। और दोनों का भी वन प्लस का ब्लूटूथ नेकबैंड खराब हो गया है तो लेके आइए। हमारा पता है बगड़ खिड़की रेलवे फाटक के पास MK मोबाइल चंद्रपुर।